हेलो एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल अंश एंड मिताली ब्लॉग। तो मैं पहुंच चुका हूं अभी अपने ऑफिस पे। तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं अंदर। तो अभी मैं करता हूं बाहर की लाइट बंद, क्योंकि मैंने रात में जला के छोड़ी थी लाइट। अब हमने लाइट बंद कर दी है अपनी। चलिए अब हम चलते हैं अंदर। और अभी मैंने करी अपनी गोदाम की लाइट ऑन, क्योंकि गोदाम में बहुत अंधेरा हो रहा था। तो अभी मैंने लाइट ऑन की है गोदाम की अपने, ये देखिए। तो अभी मेरे एम्प्लॉय भी आ चुके हैं, सोनू। और अब सोनू लगा रहा है रैक पे कपड़ा। ये देखिए आप लोग, रैक को अच्छे से साफ़ करेगा, क्योंकि रैक पे बहुत धूल हो गई थी। ये देखिए आप लोग। अभी हमारे पास आई थी एक कस्टमर की बाइक होंडा लीवो, जिसका हमने अगला टायर खोल दिया है। इसमें हम न्यू टायर फिट करेंगे। ये देखिए आप लोग। और अभी सोनू पुराने टायर की हवा निकाल रहा है। ये देखिए आप लोग। अब सोनू मशीन से निकाल रहा है टायर की हवा, क्योंकि पूरी हवा निकलनी चाहिए टायर की। ये देखिए आप लोग। तो अब सोनू टायर चेंजर मशीन में टायर को फिट करेगा। ये देखिए आप लोग। अब सोनू पुराने टायर को निकालेगा मशीन से। ये देखिए आप लोग। गुड, वेरी गुड। लास्ट लास्ट, हाँ। फाइनली टायर निकलना शुरू हो गया है। ये देखिए आप लोग। अब टायर का नीचे का हिस्सा भी हम ऐसे ही निकालेंगे। ये देखिए आप लोग। गुड। तो हमारा पूरा टायर निकल चुका है। ये देखिए आप लोग। तो अब सोनू इसमें न्यू टायर फिट कर रहा है। ये देखिए आप लोग। हाँ, नीचे दबा के। चलो चलो, चल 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 चल। बस। तो अभी सोनू टायर पे लगाएगा पेस्ट। ये देखिए आप लोग।
अभी पेस्ट पूरा लग चुका है। अब सोनू चढ़ाएगा टायर। ये देखिए आप लोग, वो वाला हिस्सा नीचे, बस ऐसे ही बस। तो अभी हमने मशीन से टायर को फिट कर दिया था। अब हम कर रहे हैं बाइक में टायर फिट। ये देखिए आप लोग, वो भी हमने बाइक का टायर फिट कर दिया था। अभी हम पे एक कस्टमर की गाड़ी और आ चुकी है, मारुति 800। इसके हमको 3 टायर बदलने हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं, गाड़ी को लगाते हैं, फिर उसके टायर हम बदलते हैं। वो भी हमने गाड़ी लगा दी थी। अब सोनू लगाएगा जैक इसमें। ये देखिए आप लोग, और टायर हमने निकाल दिए हैं 3 ट्यूब वाले। टायर का नंबर मैं आपको बताता हूँ, 145 70 R12। इसमें 3 टायर डाल रहे हैं हम लोग ट्यूब वाले। अभी सोनू जैक लगाएगा। ये देखिए आप लोग, तो अभी सोनू गन से खोल रहा है टायर के पेंच। ये देखिए आप लोग, तो अभी हमारा टायर निकल चुका है। तो चलिए अब हम इस टायर को करते हैं चेंज। अब सोनू निकालेगा इसकी हवा। ये देखिए आप लोग, तो अब सोनू निकाल रहा है मशीन से हवा टायर की पूरी। ये देखिए आप लोग, अभी हवा निकालने के बाद अब सोनू कर रहा है टायर को मशीन में फिट। ये देखिए आप लोग, तो फाइनली टायर हो गया था हमारा फिट। अब सोनू निकाल रहा है टायर को बाहर। ये देखिए आप लोग,
निकालने हैं। तो अब निकालेंगे हम लोग इसमें से ट्यूब। ये देखिए आप लोग। उठाना पड़ेगा इसको। ऐसे निकाल देगी तुम। तो अभी हमने ट्यूब भी बाहर निकाल दी है। ये देखिए आप लोग। फाइनली हमारा टायर निकल चुका है। अब हम इसमें चढ़ाएंगे अपना न्यू टायर। ये देखिए आप लोग। तो टायर चढ़ाने से पहले अब सोनू लगा रहा है टायर पे पेस्ट। ये देखिए आप लोग। जब मैं आ जाऊँ अभी पहले टायर डाल देंगे। बोला तू वाला है इसमें टाइम जब मैं आ जाऊँ कभी फोन करिए तो मैं करूँगा। वो वाला उधर वाला टायर सबसे लास्ट में करिए। स्टेपनी में तो जाएगा। अरे पता है, हमें पता है। ये टायर तो संभाल के रखिए। अभी पेस्ट हमारा पूरा लग चुका है। अब हम लोग चढ़ाएंगे टायर पहले। ये देखिए आप लोग। वो देखिए चक्का सीधा मारते हैं। चल चढ़ा इसे। बहुत बढ़िया सोनू। गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। बहुत अच्छे बेटा। अब वो देखो जहाँ से ट्यूब डलेगी वो हिस्सा गलाओ। वो हिस्सा अपने आग गलाओ जहाँ से ट्यूब डलेगी। ये रहा बस। ट्यूब डाल लो। ये रही ट्यूब। तो अभी हम लोग डाल रहे हैं इसमें ट्यूब। ये देखिए आप लोग। केशव मेडिकल। फाइनली हमने ट्यूब डाल दी थी। अब हम लोग चढ़ा रहे हैं टायर। ये देखिए आप लोग। वो हिस्सा उधर वाला हिस्सा नीचे जाएगा। उधर वाला हिस्सा नीचे जाएगा। ये हिस्सा ऊपर रहेगा। बस चलाओ। चलो। तो फाइनली हमने टायर पूरा चढ़ा दिया है। ये देखिए आप लोग। तो अभी हम लोग टायर को फिट कर रहे हैं गाड़ी में। ये देखिए आप लोग। अभी सोनू मशीन से पेज को चढ़ाएगा अच्छे से। ये देखिए आप लोग। हाँ हाँ चल।
फाइनली टायर हमारा अच्छे से लग चुका है, ये देखिए आप लोग। तो अभी हमने गाड़ी के तीनों टायर बदल दिए हैं, ये देखिए आप लोग। गाड़ी हो गई है रेडी जाने के लिए। फाइनली अगर आप लोगों को ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को लाइक करिए और मुझे कमेंट ऑप्शन में कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। और आप लोग भी हमारे शोरूम पे आके विजिट करिए, हम आप लोगों को बहुत अच्छी सर्विस देंगे। आपको जौन सा भी टायर चाहिए, कार का, स्कूटी का, बाइक का, ट्रक का, ट्रैक्टर का, जेसीबी का, हम आप लोग को सब टायर दिखाएंगे। और हमारे यहाँ 2 व्हीलर 4 व्हीलर का टायर हम आपको चेंज भी करके देंगे, जिसका कोई कॉस्ट नहीं है। तो जल्दी जल्दी हमारे शोरूम पे आइए, हम लोग आपका इंतज़ार करेंगे। तो अभी के लिए बाय।